एक बेहद सुंदर, दुर्लभ और चमकदार पंखों वाला पक्षी अचानक से शहर के बीचों बीच एक सड़क पर आ जाता है। आसमान से उड़ते हुए वो घबराकर नीचे उतरता है और इधर उधर देखने लगता है। पक्षी डरा हुआ है, उसकी सांसें तेज हैं और वो किसी खतरे को महसूस कर रहा है। लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई, कोई वीडियो बना रहा था, कोई उसे पकड़ने की कोशिश कर रहा था, पर किसी ने ये नहीं सोचा कि वो तो सिर्फ एक मेहमान था। पक्षी भागने की कोशिश करता है, जो कुछ पल सुकून की तलाश में यहाँ आ गया था। काश कोई उसे प्यार से वापस उसके घर भेज देता, ना कि डराकर और घायल करके उसे और दूर भगा देता। तुमको पाया